जय हिंद फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको UPSSSC में जो जूनियर असिस्टेंट की 2017 में जो भर्ती निकली थी उसकी टाइपिंग टेस्ट की डेट के बारे में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे किसी प्रकार की कोई नई अपडेट आए तो उसको सबसे पहले आपको पता चले और आप उसको देख सकें। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको बता देता हूं कि जो जूनियर असिस्टेंट 2017 की जो भर्ती थी उसकी टाइपिंग टेस्ट 1 नवंबर से 2 नवंबर तक है, जो कि दो शिफ्ट में होगी, यानी प्रतिदिन 2 पालियों में होगी। इसका टाइमिंग 10 AM से 1 PM तथा 2 PM से 5 PM तक होगा, जिसका स्थान लखनऊ होगा। यानी कि फ्रेंड जो आपका कनिष्ठ सहायक विशेष चयन प्रतियोगिता परीक्षा 2017 है उसकी जो कि टाइपिंग टेस्ट है वो 1/11/2019 व 2/11/2019 को होगी, जो 2 पारियों में होगी। तो फ्रेंड्स मैंने इस वीडियो में आपको सभी डिटेल बता दी है। अगर फिर भी आपको कोई डिटेल चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। जो आपको ये नोटिस मैं दिखा रहा हूँ, इस नोटिस का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप इसको डाउनलोड करके स्वयं भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। जय हिंद। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।